एक बार की बात है। हिमालय की गोद में बसा एक छोटा सा गांव था, शांत, सरल और प्रकृति से भरा हुआ। वहीं रहता था एक नन्हा लड़का आरव, जिसे परिंदों से बेहद प्यार था। हर सुबह वो जंगल की ओर भागता, चिड़ियों की चहचहाहट सुनता और उनके पीछे पीछे दौड़ता। एक दिन उसे एक अजीब सा सुनहरे पंखों वाला परिंदा मिला। उसकी आंखों में नीला तेज था और बोलता भी था। मैं एक जादुई परिंदा हूँ, उसने कहा, लेकिन मेरा जादू सिर्फ सच्चे दिल वाले को ही दिखता है। आरव चौंका, मगर डरने की बजाय मुस्कुरा दिया। परिंदा बोला, अगर तुम एक नेक काम करोगे, मैं तुम्हें एक ख्वाहिश पूरी करने दूंगा। आरव ने सोचा और गांव के सबसे बूढ़े बाबा के पास गया, जो कई सालों से चल नहीं पा रहे थे। वह रोज उनके लिए खाना और दवाइयां लाने लगा। हफ्तों तक उसने सेवा की, बिना किसी इनाम की चाह के। एक दिन जादुई परिंदा फिर आया। अब बोलो आरव, क्या चाह है तुम्हारी? आरव बोला, बाबा फिर से चल सके, बस यही चाहता हूँ। परिंदा मुस्कुराया और एक नीली रोशनी में लिपटकर उड़ गया। अगली सुबह बाबा चलने लगे बिना सहारे। गांव में सब हैरान थे, लेकिन आरव बस मुस्कुरा रहा था आकाश की ओर देखकर। और वो जादुई परिंदा, वो अब भी कभी कभी दिखता है बस उन बच्चों को जिनका दिल सच्चा हो।